পাখির চোখ উত্তরবঙ্গ, ভোটের তপ্ত হাওয়া, আর ফের বঙ্গে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। নরেন্দ্র মোদীর প্রচার, আর সেই প্রচারের দিকে চোখ রাখবো। কোচবিহারের পর ধূপগুড়িতে এবার নরেন্দ্র মোদীর সভা, একাধিক প্রার্থী বিজেপির, তাদের সমর্থনে এই জনসভা। আপনাদের সাংসদ ডক্টর জয়ন্ত রায়, তিনি আপনাদের প্রার্থী হয়েছেন, তিনি আপনাদের মাঝে উপস্থিত আছেন। আমাদের এমএলএ তথা সাধারণ সম্পাদক দীপক দা, শিখা চ্যাটার্জি, পুনা বেংরা, নিখিল রঞ্জন দে, কৌশিক রায়, আনন্দ বর্মন এবং জেলার সমস্ত পদাধিকারী, সাতটি মোর্চার সভাপতি, সবাইকে একবার জোরে হাত তালি দিয়ে স্বাগত জানিয়ে দেবেন বিভাগ জোন সমস্ত কার্যকর্তাদেরকে। বন্ধুগণ, আজকে আমি ভাষণ মূল বক্তা নয়, মূল বক্তা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, তিনি আপনাদের সামনে বক্তব্য রাখবেন। কিন্তু আমাদেরকে মনে রাখতে হবে যে এইবার ২৪ সালে এই লোকসভা ভোটে জয়ন্ত রায়কে আবার যাকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী প্রার্থী করেছে, ২ লক্ষের বেশি ব্যবধানে জিতিয়ে সিট নরেন্দ্র মোদীকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে উপহার দিতে হবে। আমাদের এখানে মাঝে মাঝে মুখ্যমন্ত্রী আসেন আর উল্টো পাটায় কথা বলে যান। উনি গতকাল আমার লোকসভাতে ছিলেন, আমাকে বলেছেন কুলাঙ্গার। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী শুনে রাখুন, আমরা পুলাঙ্গার নই, আমরা গরু পাচার করি না, আমরা কয়লা পাচার করি না। আপনার ভাইপো করে সেবাটা কুলাঙ্গার, তাকে গালি দিন, আপনি কাজে লাগবে। আপনারা অনেকে হয়তো জানেন কিংবা জানেন না, জলপাইগুড়ির সামনে আমার বিশেষ সম্পর্ক আছে। কি জানেন, আমার স্ত্রী জলপাইগুড়ির মেয়ে, আমার বউ জলপাইগুড়ি, অর্থাৎ জলপাইগুড়ি হচ্ছে আমার শ্বশুর বাড়ি। তা আমি জলপাইগুড়ির জামাই, জামাই হয়ে একটা কথা বলবো আপনাদের কাছে, রাখবেন রাখবেন, আগামী লোকসভা নির্বাচনে এই সিট ২ লক্ষের বেশি জয়ন্ত দাকে ভোট দিয়ে জিতিয়ে রেখে তারা পাঠাবেন নরেন্দ্র মোদীর কাছে, পাঠাবেন তো, পাঠাবেন তো, কথা দিচ্ছেন? তাহলে বলুন আমার সাথে ভোট কবে? ১৯ তারিখে, ১৯শে এপ্রিল আসছে দিন পদ্ম ফুলে, ১৯শে এপ্রিল আসছে দিন পদ্ম ফুলে, ১৯শে এপ্রিল আসছে দিন পদ্ম ফুলে, পদ্ম ফুলে দিলে ভোট, পদ্ম ফুলে দিলে ভোট, পদ্ম ফুলে দিলে ভোট, পদ্ম ফুল দেখিয়া কি বলতে হয়, ভোট দেবেন হাসিয়া, পদ্ম ফুল দেখিয়া, পদ্ম ফুল দেখিয়া, পদ্ম ফুল দেখিয়া, তাহলে ২ লক্ষের বেশি ব্যবধানে আমাদের জয়ন্ত দাকে জিতিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর হাতে আমরা উপহার তুলে দেবো, দেবো তো, কথা দিচ্ছি? তাহলে ২ হাত তুলে প্রতিজ্ঞা নিন, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি। ধন্যবাদ, সবাইকে নমস্কার, ধন্যবাদ, জোহার, ধন্যবাদ জানাই রাজ্যের সভাপতি সুকান্ত মজুমদার মহাশয়কে। এবার আমাদের মঞ্চে আমাদের বিশ্ব নেতা নরেন্দ্র মোদীজিকে মঞ্চে এসে আমি এখন যার অপেক্ষায় এতক্ষণ ছিলাম, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী, নমস্কার, বড়রা আমার প্রণাম নেবেন, ছোটরা ভালোবাসা। জলপাইগুড়িকে আরাধ্য দেবতা বাবা জলপেশ আর ব্রাহ্মী দেবী কো মৈ প্রণাম করতা হুঁ। কুছ দিন পহলে হি জলপাইগুড়ি কে অনেক ক্ষেত্র মে তুফান সে জান মাল কা ভারী নুকসান হুয়া হ্যায়, জিনহোনে
अपनों को खोया है उनके प्रति मैं संवेदना व्यक्त करता हूं। मैं घायलों के जल्द ठीक होने की कामना करता हूं। भाइयों और बहनों, आज पूरे देश में, पूरे बंगाल में एक ही गूंज सुनाई दे रही है, फिर एक बार संपूर्ण बांग्ला बोल छे आबार, एक बार जलपाईगुड़ी ने भी तय कर लिया है कि 19 अप्रैल को जयंत रॉय जी को रिकॉर्ड वोटों से जिताएंगे। साथियों, ये चुनाव सिर्फ एक सांसद चुनने का चुनाव नहीं है, ये सशक्त भारत के लिए एक सशक्त सरकार बनाने का चुनाव है। जितनी मजबूर, ताकतवर, मजबूत केंद्र सरकार होगी, उतना मजबूत दुनिया का भारत पर भरोसा होगा, फिर उतना ही अधिक निवेश यहां आएगा, फैक्ट्रियां लगेगी, विदेशी टूरिस्ट आएंगे। बीजेपी सरकार ने G20 की मीटिंग नॉर्थ बंगाल में इसीलिए रखी थी, मकसद यही था कि ये क्षेत्र इंटरनेशनल टूरिज्म मैच पर पहुंचे। आज केंद्र सरकार यहां चौड़ी सड़कें बना रही है, रेल कनेक्टिविटी बेहतर कर रही है, धूपगुड़ी जलपाईगुड़ी रोड, NJP स्टेशन को आधुनिक बनाने के लिए भी तेजी से काम चल रहा है। ऐसे ही प्रयासों से नई नौकरियां, नए अवसर बनेंगे, हर परिवार का जीवन बेहतर होगा। सबको साथ लेकर, सबका विश्वास जीतकर, सबका विकास करना ही तो भाजपा का लक्ष्य है, यही तो विकसित भारत का संकल्प है। एताई तो विकसित भारतेर संकल्पो, और इस संकल्प के लिए आज हर भारतीय पूरी शक्ति से प्रयास कर रहा है। यहां जो लोग हैं, मेरी उनसे प्रार्थना है कि मैदान छोटा पड़ गया है, मैं जानता हूं आप मुझे देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन आपके आशीर्वाद मुझे मिल रहे हैं, आपका प्यार मुझे मिल रहा है, और ये उत्साह उमंग शायद ऐसी सभा, इतना विराट दृश्य, ये तो बहुत बड़े आशीर्वाद है आपके। साथियों, विकसित भारत के सपने को पूरा करने के लिए मेरा भी हर पल, हर क्षण देश के लिए है।
और इसलिए 24/7 मैं 2047 के लिए काम कर रहा हूं। 24/7 फॉर 2047 ये हम सबका संकल्प है और मेरा विश्वास है हम सब मिलकर विकसित भारत जरूर बनाएंगे। साथियों, एनडीए सरकार के 10 वर्ष गरीब एसटी एसटी परिवार माताओं बहनों के जीवन को आसान बनाने के रहे हैं। आप याद कीजिए, जिन करोड़ों गरीबों के पास बिजली पानी गैस कनेक्शन नहीं था, उसमें बड़ी संख्या में हमारे एससी एसटी परिवार थे। शौचालय ना होने से हमारे एससी एसटी समाज की महिलाओं को सबसे ज्यादा परेशानी होती थी। सरकार की योजनाओं में भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा नुकसान एससी एसटी परिवारों को उठाना पड़ता था। साथियों, आपने मुझे आशीर्वाद दिया और मैंने हालात बदलने का संकल्प लिया। हमने वंचितों को वरीयता दी। 2014 में बीजेपी सरकार बनी तो हमने एक दलित राष्ट्रपति देश को दिए। 2019 में बीजेपी सरकार बनी तो देश को पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति मिली। मुफ्त राशन और मुफ्त इलाज की योजना के अधिकांश लाभार्थी एससी एसटी वर्ग के ही परिवार है। अधिकांश एससी एसटी परिवारों को पहली बार पक्के घर मिले, पहली बार टॉयलेट बिजली पानी और गैस का कनेक्शन मिले। बीजेपी ने आदिवासी मंत्रालय का बजट कई गुना बढ़ाया। हमने आदिवासी परिवारों को 23 लाख से अधिक पट्टे दिए। हमने 400 से अधिक नए एकलव्य मॉडल स्कूल बनाए। साथियों, 10 वर्षों में 25 करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर निकले हैं। हमारी सरकार की योजनाओं ने गरीब के जीवन को आसान बनाया है। हमने गरीब का स्वाभिमान लौटाया है, उसका गौरव बढ़ाया है और मोदी ने 10 साल में जो विकास कार्य किया है वो तो सिर्फ ट्रेलर है, ट्रेलर। दस बछोर जाहोलो ओटा शुदू ट्रेलर छिलो। अभी हमें देश को बहुत आगे ले जाना है। हमें भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाना है। हमें गांव की 3 करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाना है। हमें नमो ड्रोन दीदी योजना से बहनों को ड्रोन पायलट बनाना है। हमें पीएम सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना से गरीब और मध्यम वर्ग परिवारों का बिजली का बिल 0 करना है। साथियों, देश के हर गरीब का सशक्तिकरण बीजेपी सरकार की प्राथमिकता है। लेकिन गरीब कल्याण की मोदी की योजनाओं पर यहां की टीएमसी सरकार ब्रेक लगा देती है।
केंद्र की बीजेपी सरकार ने गरीबों के पक्के घर के लिए लगभग 30,000 करोड़ रुपए भेजे। मोदी कहता है कि पैसा सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में जाए, लेकिन टीएमसी कह रही है कि केंद्र का पैसा पहले उनके खाते में आए। बांग्लार आवाज, बांगालीर आवेग, जी 24 घंटा।